नमस्कार दोस्तों, प्रमोद तेंदुलकर ये यूट्यूब चैनल पे फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं जा रहा हूँ नासिक। तो नासिक हाईवे से जाते जाते मैंने कसरा घाट का भी व्लॉग शूट किया था, वो तो आपने देखा ही होगा। अभी यहाँ से जो नासिक को जो पैरेलल जो रेलवे लाइन जो जाती है, तो ट्रेन का ब्यूटीफुल व्यू भी चलिए देख लेते हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको ये मेरा नासिक हाईवे पे से एक सुपरफास्ट ट्रेन का व्यू। ये व्यू अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे। थैंक यू।